पानी सारा आ रहा है। ये सारे के सारे विला सर निकले पानी से भर गए। ये सर एचकॉन साइड है जो 226/11 जो प्रोजेक्ट कर रही है। सर ये विला सारे के सारे सर पानी से भर गए हैं। यहाँ टाइलें लगी हुई थी, वॉशरूम तक लगे हुए थे, सारे के सारे सर पानी से भरे पड़े हैं। ये आप देख सकते हैं सर कंडीशन। पानी सर बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल है, पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है। ये यूनी वाली साइड से सर पानी सारा आ रहा है। ये सारे के सारे विला सर पानी सारा आ रहा है। ये सारे के सारे विला सर निकले पानी से भर गए।